हेलो दोस्तों, मैं अमित कुमार JMB जानकारी ज्ञान नॉलेज से बोल रहा हूँ। आज हम लोग बात करेंगे मेडिसिनल वीडियो में सूखल खोखी के बारे में। इसको बोलते हैं ड्राई कफ, अनप्रोडक्टिव कफ, होपिंग कफ, एंटीटूसिव। इसका मतलब है कि खूब खो खो करते हैं लेकिन उससे कफ नहीं निकलता, उससे खखार नहीं निकलता, आदमी सिर्फ ढसते रहता, इसी को कहते हैं सूखल खोखी। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अंत में घंटी बजाना तो एकदम से नहीं भूलें। तो आइए इसमें ड्रग्स नेम के बारे में आपको हम पहले बता देते हैं कि कौन कौन सा ड्रग्स नेम है जो कि ड्राई कफ, अनप्रोडक्टिव कफ, होपिंग कफ, एंटीटूसिव और सूखल खोखी में आता है। हमारा मकसद है आप लोगों को इसके बारे में, मेडिसिन के बारे में कुछ ऐसी जानकारी देना कि आप लोग अपने घर में जो भी दवाई रखा रहे या दुकान में, तो इसको सुन करके वीडियो को कम से कम ये आपको जानकारी हो जाए कि ये जो ड्रग्स है ये किस बीमारी में दिया जाता है। यही मेरा ध्येय है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। होपिंग कफ में रहता है कोडिन फॉस्फेट रहता है, इसमें रहता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड और रहता फोलकोडीन, इथाइल मोरफिन, मोरफिन, नॉस्कोपिन, कार्बेटापेंटेन, ऑक्सेलाडीन, फ्लोरफेनडाइनोल, पीपाजेथेट। तो आइए इतना तो हम बता दिए आपको ड्रग्स नेम के बारे में। अब आते हैं जो व्यापारिक नाम, जो बाज़ार में सिरप मिलता है उसके बारे में आपको बताते हैं कि जो सिरप आप लोग अपने दुकानदार से मांग सकते हैं कि हमको दीजिए ये सिरप और आपको सूखल खोखी में आराम आ जाए। एक नंबर में है फोरेक्स सिरप। ये आता फाइजर कंपनी का, लेकिन अभी लगता है 2-4-5 साल से इसको बंद कर दिया गया है, अब नहीं आता कोरेक्स सिरप। इसके बाद आते हैं फेंसेडिल सिरप। ये भी सिरप अभी नहीं आ रहा है, ये निकोलस कंपनी का फेंसाडिल रिंकटस के नाम से आता है। अभी जो मिल रहा है उसके बारे में आपको बता देते हैं। कोरेक्स DX सिरप फाइजर कंपनी का है। इसको एडल्ट को लेना है 2-2 टिप्पी, सुबह शाम दोपहर लेना है, और जो बच्चा है उसको लेना है 1 टिप्पी। 1 टिप्पी का मतलब हुआ 5-5 ml। इसके बाद है चौथा नंबर में बेनिलीन कफ सिरप, ये भी फाइजर कंपनी का है। उसके बाद है 5वां नंबर है कैडिकोप कफ सिरप, ये है खेडिला कंपनी का। इसके बाद है ब्रोनोलैक्स अल्केम कंपनी का सिरप। इसके बाद है शिराना कफ लॉन्जेज अबोट कंपनी का, इसमें रहता नॉस्कोपिन 10 mg। ये लॉन्जेज है, ये खाना है। ये 6 कैप्सूल का या 6 लॉन्जेज का पत्ता आता है। लमसम इसका बाजार में 30 रुपया दाम है। इसके बाद है चेस्टन सीएस, ये सिप्ला कंपनी का सिरप है। इसके बाद है क्रिस्टन, ये जॉनसन है, जॉनसन कंपनी का लिक्विड आता है। इसके बाद है कोडोखोप, ये जर्मन रेमिडीज कंपनी का सिरप है। इसके बाद है खोटस, ये है रेक्सठोर कंपनी का सिरप आता है। इसके बाद है इल्टस, इल्डर कंपनी का सिरप है। इसके बाद आता है ड्रिस्टॉन एक्सपेक्टोरेंट, ये वेथ कंपनी का लिक्विड है। इसके बाद बताते हैं आपको फेंडिल, निकोलस कंपनी का लिंकटस आता है। इसके बाद है फ्लूजेट, रेक्सेल कंपनी का सिरप है। इसके बाद नंबर है ग्लाइकोडीन, एलेम्बिक कंपनी का सिरप है। इसके बाद है जेजिखोर, फाइजर कंपनी का, ये जेजी में आता 50 ग्राम का, लमसम 50 रुपया दाम अभी पड़ता होगा। 18 नंबर में है हिस्टाखोफ लिक्विड, एक खोप्रान कंपनी का है। 2 ml 2 टिप्पी सुबह शाम दोपहर देना है एडल्ट को, और बच्चा को देना है 2.5 ml सुबह शाम दोपहर। ये देना बच्चा का मतलब हुआ जो 6 साल से नीचे का बच्चा है। इसके बाद आते हैं जो बच्चा 6 साल से लेकर के 12 साल का है, उसको देना है 5-5 ml सुबह शाम दोपहर। इसके बाद नंबर है ग्रिलिंकटस CD, ये फैंको इंडियन कंपनी का है। ये सिरप आता है और 100 ml का सिरप का दाम लमसम अभी होगा
150 बाज़ार में। इसके बाद इसी माता ग्रिलिंकटस सिरप, इसको देना 5 ml सुबह शाम दोपहर। इसके बाद है 20 नंबर में मिंट लिंकटस कोडिन को, ये एस्ट्राजेनेटिका कंपनी का सिरप आता है, 2.5 से 5 ml सुबह शाम देना। इसके बाद 21 नंबर में M&B कफ सिरप, ये निकोलस कंपनी का है। इसके बाद है लाटुस ला, FDC कंपनी का सिरप है। इसके बाद है फेडिया 3, ये जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का लिक्विड है। 1 साल से नीचे के बच्चा को देना है 1 ml सुबह शाम, और 1 साल से लेकर के और 3 साल का जो बच्चा है उसको देना है 2.5 ml सुबह शाम दोपहर, और जो बच्चा 3 साल से लेकर के और 6 साल तक का है उसको देना है 5 ml सुबह शाम दोपहर। ये आता है 60 ml का, और इसका लमसम 60 रुपया बाज़ार में दाम पड़ता होगा। इसके बाद है फ्रोटूसा प्लस सिरप, अबोट कंपनी का है, ये 60 ml का है और लमसम पड़ता होगा दाम अभी 50 रुपया। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन को बजाना एकदम नहीं भूलें। थैंक यू, ओके, टाटा, बाय बाय।